अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम अपनी वीडियो में एक बहुत ही बेहतरीन लोकेशन के हाई राइज प्रोजेक्ट के बारे में आपको ब्रीफ करेंगे। हम लोग अगर टेंडेंसी देखें नॉर्मली मेट्रो सिटीज़ की, तो मेट्रो सिटीज़ में क्योंकि ऑलरेडी बहुत ज़्यादा हॉरिजॉन्टल एक्सपेंशन हो चुकी है और अब तकरीबन सभी मेट्रो सिटीज़ में वर्टिकल हाई राइज बिल्डिंग्स बनने का और उसमें रेजिडेंशियल अकोमोडेशन करने का ट्रेंड बन चुका है। अगर हम प्रीवियस ट्रेंड देखें कराची का, इस्लामाबाद का, तो ऑलरेडी कराची इस्लामाबाद रिनाउंड है वर्टिकल प्रोजेक्ट्स के लिए, हाई राइज प्रोजेक्ट्स के लिए, जिसमें नीचे कमर्शियल एक्टिविटीज़ होती हैं, एक्टिव मॉल्स बनते हैं और ऊपर अपार्टमेंट्स लिविंग मिलती है, जिसमें मल्टीपल साइजेस में हमें अपार्टमेंट्स की अवेलेबिलिटी होती है। इसी तरह से लाहौर शहर में भी अब हाई राइज प्रोजेक्ट्स का और वर्टिकल प्रोजेक्ट्स का ट्रेंड आ चुका है। और आप लोग देखें अगर पॉश एरियाज़ में, DHA में, गुलबर्ग में, इसके अलावा जितने भी प्राइम लोकेशंस हैं उन पे हाई राइज प्रोजेक्ट्स बेशुमार बन रहे हैं। आज इस वीडियो में हम लोग एक बेहतरीन लोकेशन जो कि रायवन रोड पे लोकेशन बनती है और बेहतरीन प्रोजेक्ट जो कि बहरिया ऑर्चिड फेज़ 4 का है, इसमें बनने वाले एक बेहतरीन प्रोजेक्ट के बारे में ब्रीफ करेंगे। हम लोग बात करने जा रहे हैं DSQ मॉल की। DSQ मॉल बहरिया ऑर्चिड फेज़ 4 की बिल्कुल एंट्रेंस पे बनने वाला एक बेहतरीन प्रोजेक्ट है। इसकी एक्सेस अप्रोच के बारे में आपको बताएं तो अड्डा प्लॉट से टूवर्ड्स रायवन जब आप लोग अराउंड 5 किलोमीटर ट्रैवल करते हैं, लेफ़्ट साइड पे रायवन रोड फेसिंग 10 कनाल पे बनने वाला अंडर कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट है DSQ मॉल, जिसमें हमें अराउंड 7 कनाल कवर्ड एरिया मिलता है। प्राइम लोकेशन प्रोजेक्ट है और इसकी खसूसियत ये भी है कि ये 4 साइड ओपन मॉल बन रहा है। बिल्कुल एंट्रेंस गेट के राइट साइड पे हमें DSQ मॉल प्रोजेक्ट मिलता है। बहुत ही खूबसूरत इसमें हमें फ्रंट एलिवेशन मिलती है जो कि 4 साइड से हमें इसमें इन फ्यूचर प्रीव्यू देगी और इसमें मॉडर्न प्लस स्पेनिश एलिवेशन को कंपाइल किया गया है और बहुत ही एक बेहतरीन ओवरव्यू हमें इस प्रोजेक्ट का मिलता है। इस प्रोजेक्ट में हमें एज़ पर LDA बाय लॉज बेसमेंट टोटली डेजिग्नेटेड मिल रही है फॉर द पार्किंग एरिया। इसके अलावा इसमें ग्राउंड फ्लोर से 4th फ्लोर तक हमें कमर्शियल एक्टिविटीज़ इन फ्यूचर ऑपरेशनल मिलेंगी। 5th फ्लोर से अप टू 12th फ्लोर हमें इन फ्यूचर यहाँ पर 1 बेड 2 बेड 3 बेड अपार्टमेंट्स अकोमोडेशन रेजिडेंशियल कॉन्टेक्स्ट में मिलेंगे। इस प्रोजेक्ट में इसका डेवलपर जो कि SQ डेवलपर्स हैं बेहतरीन अमेनिटीज़ फैसिलिटीज़ इंश्योर कर रहे हैं। इसमें हमें ऑटोमेटेड अपार्टमेंट्स मिलेंगे जिसमें कीलेस एंट्री होगी। रेजिडेंशियल जो प्रोजेक्ट है इसकी एंट्रेंसेस एग्जिट सेपरेट मिलेंगे और सेपरेट हमें मॉल की एंट्रेंस एग्जिट्स मिलेंगे। मल्टीपल यहाँ पर हमें लिफ्ट्स ऑपरेशनल मिलेंगी। रेजिडेंशियल कॉन्टेक्स्ट में सेपरेट लिफ्ट्स ऑपरेशनल होंगी और कमर्शियल कॉन्टेक्स्ट में सेपरेट लिफ्ट्स प्लस एलिवेटर्स भी हमें एक्टिव मिलेंगे। इस जगह पर अभी भी हमें बेहतरीन इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल हैं। अगर हम लोग कमर्शियल कॉन्टेक्स्ट में देखें तो इसमें अभी भी 1st फ्लोर से अप टू 4th फ्लोर कमर्शियल शॉप्स की अवेलेबिलिटी हो जाती है और प्राइसेस यहाँ पर अभी भी 50 लाख से लेकर 2 करोड़ 50 लाख की ब्रैकेट में फॉल करती हैं और आप लोग अपने बजट्स के अकॉर्डिंगली 4 साल के इंस्टॉलमेंट प्लान पे अपनी इन्वेस्टमेंट्स को सिक्योर कर सकते हैं। बात करें अगर रेजिडेंशियल कॉन्टेक्स्ट में तो जैसे कि मैंने आपको बताया 5th फ्लोर से अप टू 12th फ्लोर इसमें 1 बेड 2 बेड 3 बेड अपार्टमेंट्स की ऑप्शंस की अवेलेबिलिटी है और जस्ट 13,000 पर स्क्वायर फीट रेट्स पर आप लोग इस बेहतरीन प्रोजेक्ट में अपनी अकोमोडेशन के लिए अपने अपार्टमेंट्स बुक करवा सकते हैं, जिनको इन फ्यूचर लेटर ऑन आप लोग अपनी अकोमोडेशन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज़ इसकी ऑन पोजेशन ऑन डिलीवरी आप लोग इन यूनिट्स को रीसेल करके बेहतरीन रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट भी अर्न कर सकते हैं। तो इस प्राइम लोकेशन प्रोजेक्ट को आप लोग ज़रूर कंसिडर करें फॉर द पर्पस ऑफ इन्वेस्टमेंट, क्योंकि आज की हुई इन्वेस्टमेंट ही कल को आपको बेहतरीन रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट देती है। इस प्रोजेक्ट के हवाले से मज़ीद कोई भी इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हो, इस प्रोजेक्ट में बुकिंग कराना चाहते हो तो आप लोग एनी टाइम हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इस हवाले से हम आपको असिस्ट करेंगे। अभी इस वीडियो में ये अपडेट थी, फिर इंशाल्लाह एक नई बात नई वीडियो के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, अपने नेटवर्क में शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।